Okay. The first question. What is MSP? All of you know about it? Yes, ma'am. Yes. Okay. So I'll just select randomly and then I'll tell. Shayan, you start. Ma'am, like MSP is a support system. Shayan, your voice is breaking. I cannot hear you. Fir se bolo. Hello. Ha, Shayan, say. Ma'am, like MSP has a political, social, and economic effect in our country. Like since 1970s, like the prices of wheat and paddy came on increasing. And so these two particular lobbies of pharma have come that they support the bank for the political party and also they have a huge interest. So like if a farmer cannot sell in the mandis at the regulated price at the price they want, then they can sell it at the MSP rate, and so that is the minimum support price rate to the FCI officials. So it is the price they'll offer to them by the government when they cannot sell out their crops or their food grains to the via the mandis to the consumers. So they don't suffer a loss. Okay. बहुत ज्यादा नेटवर्क इश्यू है. अनन्या, यू टेल मी. मैम, मिनिमम सपोर्ट प्राइस है वो हमारा सेंट्रल गवर्नमेंट हमारे फार्मर्स को हेल्प करने के लिए, फाइनेंशियली सपोर्ट देने के लिए एक मिनिमम प्राइस तय करता है, जिससे वो मतलब फार्मर्स जो प्रोडक्शन करते हैं उसको खरीदते हैं, खरीद के उसको प्रोक्योर करते हैं. और ये काम करने में मतलब इस काम को करता है FCI. सो इन केस अगर फार्मर को कोई लॉस हो जाता है या फिर अगर मार्केट में ग्लट लाइक सिचुएशन आ जाता है, तो उस टाइम पे MSP फार्मर के उस लॉस को कम करने में और फार्मर को मोटिवेट करने में हेल्प करता है. ओके, वेरी गुड, वेरी गुड, एक्सीलेंट. तो आपकी आवाज भी बहुत क्लियर थी एंड इट वाज मेकिंग लॉट ऑफ सेंस, वेरी नाइस. सो MSP, I think सबको पता है. Anybody has doubt in what is MSP? Anyone over here? Yes, ma'am. Ma'am, आप थोड़ा बताएंगे MSP क्या है? Okay. See, as the name itself says, minimum support price. Okay. Minimum support price. What it can be? Just try to think what it can be. It is a support price, right? It is a support price. Which is given to whom? ये support हम किसको दे रहे हैं? This is the support to farmers. Farmer को, farmers. Fine. So this is the support which the who gives the government? Government of India. Okay? They give the support to farmers. Okay? When? Before? Before the sowing season or after the sowing season? Before, ma'am. Before sowing season. Before the sowing season. Fine. So what it does is that the government of India, before the sowing season, they announce, okay, they announce MSP. MSP on how many products? 23. Fine. On 23 products. 23. Yeah. On 23 products, they announce MSP. So, to sum up, to say that क्या होता है ना कि जैसे for example अभी उन्होंने start किया है अपना season, okay? तो उससे पहले ही government बोल देगी कि आपका जब crops हो जाएगा at that particular time हम आपको इतना तो price कम से कम देंगे. Are you getting it? मतलब minimum तो हम इतना आपको देंगे ही देंगे, okay? So if the farmer wants, he can sell his whole produce to whom? The government of India. एक, क्योंकि उसको ये गारंटी हो जाती है. दिस इज अ गारंटी. ओके, दिस इज अ गारंटी
by the government of India to the farmers that yes, आपका crop कैसा भी करे, irrespective of the demand and supply, prices कितना भी fall कर जाए, हम आपको कम से कम इतना देंगे, ठीक है? तो कि आपका at least जो आपका cost of production है वो निकल जाए. All of you agree? Yes, ma'am. Clear है सबको? कि this is minimum हम आपको इतना जरूर pay करेंगे. आपका क्रॉप जब हो जाएगा आपको मिनिमम इतना पैसा हम आपको जरूर देंगे, ठीक है? इससे ज्यादा अगर आपको मिलता है तो वेल एंड गुड. अगर उस टाइम का जो डिमांड है इतना ज्यादा है तो डेफिनेटली आप जाके मार्केट में उसको बेच दीजिए. लेकिन अगर आप मार्केट में नहीं बेचना चाहते हैं तो आप हमें आके दीजिए, हम खरीदेंगे आपका प्रोड्यूस. ओके, दिस इज मिनिमम सपोर्ट प्राइस गिवन बाय द गवर्नमेंट टू द फार्मर्स. ओके, अब जो सारे जो फार्म बिल्स जो आए हैं वो इसी चीज के को लेके है. तो अब अगर जो जो हम टॉपिक अभी इस पर्टिकुलर सेशन में डिस्कस करेंगे उसके बाद आप जो फॉर्म बिल्स अगर पढ़ोगे इट विल मेक लॉट ऑफ सेंस. ओके, सो दिस इज ऑल अबाउट एमएसपी. अब यहाँ पे एक बड़ी अच्छी चीज जो अनन्या ने मेंशन किया था, शी टॉक्ड अबाउट एफसीआई. व्हाट इज एफसीआई? फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया. वेरी गुड, Food Corporation of India. Anybody who is not aware of this? Kuntal, are you there? Yes, ma'am. हाँ, you tell me what is Food Corporation of India? उसका क्या काम है? Ma'am, government को farmer से connect करता है FCI. Okay, very good. So रोल क्या है फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया? एफसीआई करता क्या है? एमएसपी को लेके आप बताओ मुझे, फूड ग्रेन्स को क्या करता है? मैम, एफसीआई फूड ग्रेन्स को लेके बफर स्टॉक करता है मैम. वेरी गुड, वेरी गुड. मतलब इन अ वे यू कैन से दे प्रोक्योर. फाइन, दे प्रोक्योर. फाइन, दे प्रोक्योर फ्रॉम द फार्मर्स. ठीक है, तो एक तरीके से अगर हम इस चीज को पूरा समझने की कोशिश करें तो सबसे पहले है आपका फार्मर्स. ठीक है, फार्मर्स से प्रोड्यूस कहां पे जाता है? मैम आवाज नहीं आ रही है. एपीएमसी मंडी. एपीएमसी, हु सेड दैट? मैम कुंतल. कुंतल, ओके. एपीएमसी, उसके बाद मंडी. हाँ, यहाँ पे हो गया ना मंडी, यहीं पे हो गया. मैम आवाज नहीं आ रही है बिल्कुल भी. Others are also facing issues? No ma'am. No ma'am. Yes. No ma'am. Sneha, you have the issue. Sneha, you have the issue, right? Yes, ma'am. Okay, so then definitely there is net issues. क्योंकि बाकियों को issue नहीं है. Okay. Fine. So यहाँ पे क्या हुआ? APMC आपने बताया था. APMC क्या है कुंतल? ma'am, वो regulation committee है ma'am. ओके, रेगुलेशन क्या रेगुलेट करना है? जब गवर्नमेंट बाय करता है कोई भी प्रोडक्ट फार्मर से तब वो रेगुलेट करता है. ओके, ठीक है. तो यहाँ पे एपीएमसी किसके अंडर में? सेंट्रल में है, स्टेट गवर्नमेंट है? स्टेट में. स्टेट गवर्नमेंट, ओके, ठीक है. सेंट्रल गवर्नमेंट? नो नो नो, स्टेट. नो, this is your state government, not the central government. Okay, इसको हम डिटेल में बाद में करेंगे. APMC क्या है? तो basically what I mean to say is that जो FCI है आपका, ठीक है, ये procure करता है farmers से. Okay, और procure करके farmers से ये जो stock खरीदता है उसके बाद इसको ये PDS के through, public distribution system के through किसको पहुंचाता है? To the beneficiaries. Okay, beneficiaries.
और बेनिफिशियरीज कहां से लेंगे उसको? फ्रॉम वेयर दे टेक? फेयर प्राइस शॉप्स. फेयर प्राइस शॉप्स. आई थिंक यू ऑल हैव डन दिस टॉपिक इन डिटेल. इट इज जस्ट अ रिविजन. कुछ कनेक्ट हो रहा आप लोगों का? यस. दिस इज ऑल व्हाट यू हैव स्टडीड ना. फार्मर्स से प्रोक्योर करता है FCI ऑन बिहाफ ऑफ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया. गवर्नमेंट ऑफ इंडिया खुद जाके नहीं खरीदती है फार्मर्स से, वो किसको भेजती है लेने? फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया को. तो फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया इट कम्स अंडर सेंट्रल गवर्नमेंट. ओके, इट इज अ सेंट्रल गवर्नमेंट बॉडी. वो वहां से प्रोक्योर करता है, ठीक है, वो सारा ग्रेन्स खरीदता है फार्मर्स से और वो क्या करता है, उसको डिस्ट्रीब्यूट करता है. डिस्ट्रीब्यूट करता है डिफरेंट स्टेट्स में, ठीक है, जो डिफरेंट आपके स्टेट्स है, बंगाल, हरियाणा, पंजाब, सब जगह ये डिस्ट्रीब्यूट होता है. और ये डिस्ट्रीब्यूशन का काम किसका है? ये डिस्ट्रीब्यूशन का काम है आपका स्टेट गवर्नमेंट का. डिस्ट्रीब्यूशन इज डन बाय स्टेट गवर्नमेंट और प्रोक्योरमेंट इज डन बाय सेंट्रल गवर्नमेंट. ऑलवेज रिमेंबर दैट डिस्ट्रीब्यूशन इज डन बाय स्टेट गवर्नमेंट एंड प्रोक्योरमेंट इज डन बाय सेंट्रल. यस, प्रोक्योरमेंट इज डन बाय सेंट्रल गवर्नमेंट. सेंट्रल गवर्नमेंट के बिहाफ में FCI प्रोक्योर करती है, ठीक है, और उसके बाद PDS के थ्रू वो स्टेट गवर्नमेंट तक पहुंचाती है. और फेयर प्राइस शॉप्स जो होते हैं, जो आप देखते हो, जो राशन शॉप्स जिसको हम बोलते हैं, उसमें ये जो आपके जो BPL कार्ड होल्डर्स है उनको बहुत सब्सिडाइज प्राइस में ये सब सामान मिलता है. आपका वीट, राइस, केरोसिन, शुगर, ये सब आइटम्स उनको बहुत सब्सिडाइज प्राइस में मिलते हैं. फॉर एग्जाम्पल ₹2 अ किलो, ₹3 अ किलो, इस तरीके से जो पुअर पीपल है वो जाके इन शॉप से ये सामान खरीद सकते हैं. तो पूरा चैनल आपका ये है मिनिमम सपोर्ट प्राइस का. इज इट वेरी क्लियर टू ऑल ऑफ यू? मैम, कैन यू प्लीज वन सेकेंड रिपीट द चेन? ओके, द चेन इज सी फ्रॉम फार्मर्स. जो फार्मर्स है इनको, इनसे FCI खरीदती है. FCI take it from them, okay? Food Corporation of India, and from there, पूरा फिर यहां से chain start होती है. Transportation, जो transportation करता है वो FCI करता है, ठीक है, और वो transport करके state government तक पहुंचाता है. और state government क्या करती है, वो अपने fair price shops जो लगाती है उसके through beneficiaries तक सामान पहुंचाती है. Okay? जो different fair price shops है पूरे आपने देखा होगा ना, अपने सिटी में भी इतने शॉप्स हैं, मेडिकल शॉप्स हैं, राशन शॉप्स हैं, वो लोग कैसे ये सामान पहुंचा रहे हैं? स्टेट गवर्नमेंट उसको अंडरटेक कर रही है. मतलब आपकी स्टेट में सामान आ गया, वहां तक सेंट्रल गवर्नमेंट का काम है. अब वहां से कैसे आपको भिजवाना है वो स्टेट का काम है, ठीक है? ओके मैम. यस मैम. ओके, थैंक यू मैम. फाइन, तो अब आप यहाँ पे इसको पूरा देख सकते हो. Whatever it is the price at which the government purchases crop from the farmers, okay? Irrespective of whatever is the price for the crops. Why so? Iska reason kya hai? Because they protect them from the fall in prices. It is a guarantee price. It is a guarantee price. Most important part of India's agriculture policy. It incentivizes the farmers, okay? Remuneration to the farmers. And announced for 22 to 23 crops. Hai. So this is it. Okay. Ma'am, can you please give the previous slide? I will take the screenshot once. Previous slide. Ma'am, that you wrote that MSP FT. No, that's gone now. Ja. Okay. Okay. Now the next question. MSP versus procurement price versus issue price. You have to tell me the difference between all these three. Okay. So now I'll select. Wait. Simmi, aap batao. Ma'am, MSP price, as you said, it is given by the government to the farmers before sowing. And procurement prices, jab matlab, like when it goes after in the market. Whatever the price is there for the agent, बीच में जो मतलब उसको procurement price बोला जाता है, और issue price when it goes in the market to sell. Okay. That one is known as issue price. Market to sell.
सेल कहाँ करेंगे? जो मार्केट का प्राइस रहता है मैम. कौन, किसका मार्केट का प्राइस? जो हम और आप खरीदते हैं वो वाला प्राइस? इश्यू प्राइस. हाँ मैम. तो हम और आप तो एमएसपी का प्रोडक्ट हमको मिलता है क्या? नहीं, वो तो फार्मर्स के लिए रहते हैं मैम. नहीं नहीं, तो बेनिफिशियरीज लेंगे ना वो तो. आपको, आप थोड़ी जाके 2 रुपए 3 रुपए किलो खरीदोगे राइस. वो तो दीज आर फॉर द पीपल ना हु हैव दोस कार्ड्स, राइट, जो राशन कार्ड्स यूज करते हैं. तो मार्केट प्राइस और इश्यू प्राइस तो सेम नहीं हो सकता फिर. अनन्या, यू वांट टू ट्राई? मैम, एमएसपी का प्राइस ज्यादा होता है, और जो मतलब जब फेयर शॉप से, फेयर प्राइस शॉप से जब बेनिफिशियरी को मिलता है उसका प्राइस बहुत ज्यादा सब्सिडाइज और कम होता है. हाँ, कम होता है, ठीक है. तो इश्यू प्राइस है मतलब जो प्राइस में आप पीडीएस के थ्रू फेयर प्राइस शॉप से खरीद रहे हो, दैट इज इश्यू प्राइस, राइट? यस मैम. ओके, एमएसपी आपको सबको पता ही, अभी मैंने बताया था. और प्रोक्योरमेंट प्राइस क्या है? कमोडिटी प्राइस है मैम. कमोडिटी प्राइस है वो. ये कौन बोल रहा है? मैम स्नेहा. नहीं, कमोडिटी प्राइस. यस मैम. नहीं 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 मैम, एमएसपी का प्राइस अनाउंस गवर्नमेंट करती है. ओके, और प्रोक्योरमेंट प्राइस कौन करता है? मैम गवर्नमेंट ही करती है इसका. हाँ बोलो बोलो, शायन आप बोलो, कुछ बोल रहे हो. मैम, दिस इज अनाउंस आफ्टर द हार्वेस्टिंग सीजन. ठीक है, तो ज्यादा कौन सा होगा, एमएसपी ज्यादा होगा या प्रोक्योरमेंट प्राइस ज्यादा होगा? मैम प्रोक्योरमेंट प्राइस ऑफ कोर्स. ओके ठीक है. Anybody else wants to add anything? Ma'am, MSP acts as an insurance for farmers, and MSP is issued just for to avoid the distress sale from for the farmers, and procurement price is always higher than the MSP, as all said, and issue price is something which as you also said, it is the price which government supplies food grains to the fair price shop and the ration depots, and the difference between the MSP and the issue price will be like subsidy. So that's all, ma'am. Who was this? Me, Siddhi. Okay, Siddhi, fine. ठीक है. तो MSP before sowing, ठीक है. Procurement price after. After harvesting, yes. After harvest. ठीक है, देखो ये जो है ये बिफोर सोइंग गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अनाउंस करती है. ठीक है, मतलब उनको पता नहीं है क्या डिमांड होगा, क्या सप्लाई होगा, किस तरीके का क्रॉप होगा, अच्छा होगा, बुरा होगा, दे डोंट नो एनीथिंग. ठीक है, वो एक प्राइस अनाउंस जो करती है, दैट इज एमएसपी. ठीक है, ठीक है, एमएसपी हो गया, क्रॉप हो गया, ठीक है, फसल हो गई, उसके बाद हार्वेस्टिंग के बाद एक जो पर्टिकुलर प्राइस होता है, आफ्टर हार्वेस्ट जो प्राइस है, दैट इज प्रोक्योरमेंट प्राइस. ओके ठीक है, और ये दोनों प्राइसेस के बाद जो लास्ट जिस प्राइस में, ठीक है, जो बेनिफिशियरीज, जो बेनिफिशियरीज खरीद रहे हैं उस क्रॉप, सॉरी उस सामान को फेयर प्राइस शॉप से, वीट प्राइस, जो भी जो कमोडिटीज वो खरीद रहे हैं, वो जो प्राइस है, दैट इज द इश्यू प्राइस, राइट? सो दिस इज द मेन डिफरेंस बिटवीन एमएसपी, प्रोक्योरमेंट एंड इश्यू प्राइस. ऑलवेज रिमेंबर दैट, बिकॉज एमएस सॉरी एमसीक्यू में ये टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं.
ठीक है मैम, एक क्वेश्चन है। हाँ पूछो कुंतल। मैम गवर्नमेंट को प्रोक्योरमेंट प्राइस क्यों देना होता है? एमएसपी से ही तो काम चला जाता है। नहीं नहीं एमएसपी तो देखो मिनिमम है ना, नाम ही देखो मिनिमम। प्रोक्योरमेंट क्या है, उससे थोड़ा ज्यादा रहता है। ठीक है तो क्या है, फॉर एग्जाम्पल अगर प्रोक्योरमेंट प्राइस अगर हाई है तो फार्मर्स के लिए बेनिफिट होगा ना। मतलब क्या होता है, गवर्नमेंट को अगर दिखता है कि नहीं हम इस पोजीशन में हैं, अगर गवर्नमेंट को ये दिखता है कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस तो हमने अनाउंस किया था लेकिन हम उससे बेटर कंडीशन में हैं, हम उस जो भी सामान है जो भी क्रॉप है उसको थोड़ा और प्राइस देके फार्मर्स से लेना चाहते हैं, इट डिपेंड्स अपॉन द गवर्नमेंट राइट। अगर दे फील सो दैट नहीं हम एक हायर प्राइस में प्रोक्योर करेंगे तब उस केस में प्रोक्योरमेंट प्राइस हो जाता है। बहुत से केसेस होते हैं जिसमें नहीं होता है, सिर्फ एमएसपी पे ही खरीदती है गवर्नमेंट, आर यू गेटिंग इट। बट कभी कभी कंडीशन ऐसा वेरी होता है दैट यू नो इन केस ऑफ यू वॉन्ट टू बेनिफिट द फार्मर्स मोर, ठीक है, इफ द गवर्नमेंट थिंक सो दैट हम उसको थोड़ा और बेनिफिट देंगे, थोड़ा सा और पैसा उनको देते हैं चलो, तो उस केस में क्या करता है वो एक और डिफरेंट प्राइस सेट करता है सीजन के मतलब हार्वेस्टिंग के बाद, कि चलो अभी हम लोग ने सोचा था 100 रुपया करके देंगे, नहीं चलो इनको 125 करके देते हैं। ठीक है तो वो होता है प्रोक्योरमेंट प्राइस, आर यू गेटिंग इट। तो इट हाँ तो क्या है ये, इट डिपेंड्स अपॉन द कंडीशन, गवर्नमेंट मे गिव दिस मे नॉट गिव दिस, ओके, बट यू हैव टू रिमेम्बर दैट है प्रोक्योरमेंट प्राइस बोल के भी एक चीज होता है जो हार्वेस्ट के बाद अनाउंस होता है। ठीक है ओके ओके। और इशू प्राइस आपको मैंने बता ही दिया है कि जिस प्राइस में ये जो फ्रूट ग्रेन्स है पीडीएस में प्रोवाइड किए जाते हैं दैट इज द इशू प्राइस। तो जस्ट टेक दिस, टेक अ नोट ऑफ दिस और अ स्क्रीनशॉट ऑफ दिस, दिस वुड बी वेरी हैंडी। ये जो एक आपका डिफरेंस है, यहाँ पे मैंने एक चीज मार्क किया है, मार्केट प्राइस हमेशा पीपी और एमएसपी से ज्यादा होता है, आर यू गेटिंग इट। अगर आपको बोला जाए कि दे गिव यू 3 options, मार्केट प्राइस, प्रोक्योरमेंट प्राइस एंड एमएसपी, उसमें सबसे लोएस्ट क्या होगा हमेशा? ये एमएसपी हमेशा सबसे लोएस्ट होता है। समझ में आ गया क्यों? उससे ऊपर क्या होता है, उसके ऊपर होता है प्रोक्योरमेंट प्राइस, हाँ, और सबसे ऊपर क्या होता है मार्केट प्राइस। हाँ मतलब या तो गवर्नमेंट ये तो देगी, क्या पता ये भी दे दे, और इन दोनों से बेटर अगर फार्मर को मार्केट प्राइस सबसे अच्छा मिल रहा है तो वो क्या करेगा, वो देगा इन लोग को? नो मैम, वो मार्केट में जाके बेचेगा। ठीक है तो व्हेन यू गेट 3 options, द हाईएस्ट इज ऑलवेज द मार्केट प्राइस, देन यू हैव द प्रोक्योरमेंट प्राइस, एंड देन आपका सबसे लीस्ट होता है मिनिमम सपोर्ट प्राइस, बिकॉज नाम से ही आपको पता चल रहा है मिनिमम, राइट? So this is the difference between MSP, procurement price and the issue price. Okay, clear to all of you? Yes, ma'am. Gargi, yes. Gargi, आपको समझ में आ रहा है? Yes, ma'am. Fine. Gargi, are you there? Ma'am, it's written here like MSP is announced by CCEA. So procurement price, ma'am, kaun issue karega? Like central government? Same. Same, matlab CCEA, matlab cabinet committee, sab kuch decide karega procurement price. Okay. Sab wahi decide karega. Maine yahan pe mention kar liya ki understood hai, sab yahi ek hi body kar rahi hai. Ma'am, CSA pe decide the MSP and procurement price also. Definitely. Commission, आप अलग commission बना दोगे क्या procurement price के लिए? जी. सब एक ही body करती है. ठीक है? अभी हम इस पे आएंगे, CACP पे आएंगे, ठीक है? यहाँ पे लिखा है, MSP are announced by the Cabinet Committee on Economic Affairs before the sowing season on the recommendation. See, ये जो body है ना, ये पूरा recommendation देती है, CACP. It is the head. ये आपको MCQ में एक बार prelims में पूछा भी जा चुका है. Which is the body recommending? Okay? It is the Commission for Agricultural Cost and Prices, CACP. Okay? इनकी recommendations के ऊपर decision होता है. Okay? So actually MSP the most important part. मैंने बोला ना procurement price हमेशा नहीं होता है. हमेशा MSP पे ही procure कर लिया जाता है.
बहुत रेयर चांसेस होते हैं प्रोक्योरमेंट प्राइस के, बट होते हैं. इसीलिए आई हैव टोल्ड यू कि आप लोग कभी ये नहीं हो कि कंफ्यूज हो जाओ प्रोक्योरमेंट प्राइस कहाँ से आ गया. ठीक है, ऑलवेज रिमेंबर इट इज ऑलवेज हायर देन द एमएसपी अनाउंस्ड आफ्टर द हार्वेस्ट. ओके, सो दिस इज इट द डिफरेंस. सो वील